दोस्तों इस कार बाज़ार में अगर आपको कोई गाड़ी पसंद आती है और उसके बारे में अगर आप कुछ बात करना चाहते हैं तो डीलर को आप कॉल कर सकते हैं। डीलर का नंबर स्क्रीन पे दिया जा रहा है और इसी नंबर पर आप बात करके उससे बात कर सकते हैं और जो भी रेट बताए जाएंगे वो फिक्स नहीं है। तो आप बात कर सकते हैं रेट के लिए, जो भी गाड़ी आपको पसंद आए उसके लिए। तो दोस्तों और भी कोई नंबर जो भी स्क्रीन पे दिया जाएगा वो ऐड के लिए है, तो फ़िलहाल कार बाज़ार के लिए यही नंबर दिया गया है, इसी पर कांटेक्ट करें। लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। वेलकम माय यूट्यूब फैमिली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल पर जिसका नाम है LKO मस्ती। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास है आपके लिए, क्योंकि आज मैं आ गया हूँ जे कार 24 में और हमारे साथ हैं अमित भाई। हाय, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। बहुत दिन बाद अमित भाई से मिलना हुआ है और हमारे व्यूवर्स को हेलो बोलिए अमित भाई। तो आज अमित भाई कौन कौन सी गाड़ी हमारे लोगों को आप दिखाने वाले हैं? हमारे पास होंडा सिटी आई है, कुछ नई क्रेटा है जी, और भी कुछ लग्जरी गाड़ी आई हैं। तो छोटी गाड़ी में बढ़िया गाड़ी दिखाने वाले हैं आप। छोटी में वैगनार है, आई-10 है जी, ऊंचे मॉडल में भी है, नीचे में भी है। दोस्तों सारी गाड़ी देखेंगे, सबकी डिटेल जानेंगे भाई से। पहली बार हमारे चैनल पे आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को, बेल आइकन ज़रूर दबा लें, क्योंकि नई जो हमारी वीडियो हो वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और दिखाते हैं आपको एक एक करके सारी गाड़ी। तो सबसे पहले आपको दिखाना चाहूँगा मैं, बिल्कुल बेहतरीन कंडीशन में गाड़ी खड़ी है आपके सामने। आपको खुद दिख रहा होगा कि गाड़ी कितनी बेहतरीन है। अब भाई से मैं पूछना चाहूँगा कि अमित भाई ये गाड़ी जो है कितनी चली है और ये मॉडल कौन सा है? मॉडल कौन सा है? ये भाई 2017 दिसंबर की है, फर्स्ट ओनर गाड़ी, 21,000 चली है। 21,000 चली है। भाई गाड़ी देखिए आप पहले, बहुत ही बेहतरीन कंडीशन में है। ये देखिए, टायर की बात करें तो टायर भी एकदम बेहतरीन है गाड़ी के, ये देखिए। और उस साइड से मैं दिखा दे रहा हूँ, इस साइड से भी देखिए, बिल्कुल बढ़िया कंडीशन है गाड़ी की। तो मॉडल क्या बताया इसका भाई? 2017 दिसंबर। 2017 दिसंबर की गाड़ी है ये। तो अंदर से भी आपको दिखाते हैं, इसका इंटीरियर काफ़ी बेहतरीन है। ये देखिए, गाड़ी बिल्कुल न्यू कंडीशन में है और जिसने भी रखी है वो काफ़ी अच्छे से रखी है। ये देखिए, म्यूज़िक सिस्टम लगा हुआ है, कंपनी फिटेड। और ये टॉप मॉडल है, एयरबैग इसमें सिंगल है। अच्छा, सिंगल एयरबैग है। तो इसका प्राइस बता दीजिए, क्या प्राइस रखा है आपने इसका प्राइस है 4,90,000 रुपये। 4,90,000 रुपये इसका प्राइस है, जो कि नेगोशिएबल प्राइस है जी, स्लाइटली नेगोशिएबल हो जाएगा, 2, 4, 5, 10,000 रुपये। मॉडल क्या था? ये मॉडल आपका 2017 दिसंबर की है। 17 दिसंबर की है। सेकंड टॉप मॉडल है, थोड़ा बहुत हो जाएगा। नई कितने में आ रही है ये? नई है 6,20 की है। 6,20 की है। पेट्रोल है? जी, पेट्रोल है। पेट्रोल है। रुपये की मिल जाएगी। तो दोस्तों ये देखिए, स्टॉर्म भी खड़ी है, 2013 मॉडल है। चली कितनी है? ये 82,000। 82,000 किलोमीटर चली है। गाड़ी बहुत ही बेहतरीन कंडीशन में है और थोड़ा अंदर खड़ी है, इसलिए मैं अंदर से नहीं दिखा पाऊँगा, लेकिन गाड़ी बहुत बढ़िया है। टायर की कंडीशन भी आप देखिए, बिल्कुल बेहतरीन है। और अगर आपका बजट कम है और कम बजट में आप ऐसी गाड़ी लेना चाहते हैं तो बेहतरीन रहेगी आपके लिए। मात्र कितने में दे देंगे हमारे लोगों के लिए ये आप? ये आपको 13 मॉडल स्टॉर्म है, फर्स्ट ओनर जी, और ये आपको 4,500 की मिल जाएगी। 4,500 की। तो हमारे लोगों के लिए 4,500 की दे देंगे। कुछ नेगोशिएबल भी होगा अगर हमारे चैनल के थ्रू आएँ तो थोड़ा बहुत हो जाएगा, थोड़ा बहुत कर लेंगे। तो भाई थोड़ा बहुत कर लेंगे। 4,500 लाख में गाड़ी बढ़िया है, 13 मॉडल है। तो दोस्तों एक गाड़ी ये वैगनार आप देखिए, 2017 का मॉडल है। गाड़ी की कंडीशन देखिए, और पीछे से देखिए गाड़ी की कंडीशन बढ़िया है। और इस साइड से भी देखिए, और अंदर खोल करके देखते हैं। इंटीरियर भी काफ़ी अच्छा है इसका अंदर से। तो ये गाड़ी मॉडल है कितना? 17? ये आपकी 2017 मॉडल 17 मॉडल है। ओनर फर्स्ट है। ओनर फर्स्ट कितनी चली है? ये गाड़ी चली है 36,000। 36,000 चली केवल। तो ये कितने में हो जाएगी? ये आपको मिल जाएगी 3,60,000 रुपये की। ओनली पेट्रोल पे है ये? प्योर पेट्रोल। प्योर पेट्रोल पे है, 3,60,000।
नेगोशिएबल कुछ थोड़ा बहुत नेगोशिएबल हो जाएगा थोड़ा बहुत हो जाएगा। जी। ठीक है। तो दोस्तों एक होंडा सिटी आपको दिखा देते हैं कम बजट में। गाड़ी काफ़ी अच्छी है, जिसका बजट कम हो, काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है। 1.5 लाख रुपए इसकी डिमांड है। और गाड़ी की कंडीशन आप देखिए। ये मॉडल कौन सा है इसका? 2006 का मॉडल है। गाड़ी की कंडीशन बढ़िया है। टायर की कंडीशन देखिए, चारों ऐसे ही टायर है इसमें। और आइए इसको अंदर से देखते हैं। तो अंदर से भी गाड़ी बिल्कुल बेहतरीन है। पेट्रोल पे है ये। सीट कवर वगैरह भी बढ़िया है। 2006 मॉडल। चली कितनी है? ये 62,000। 62,000 किलोमीटर ये गाड़ी चल चुकी है। एक बार देखे तो दोस्तों ये देखिए एक गाड़ी और भी है जो कि बेहतरीन कंडीशन में है। स्विफ्ट बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन है और 40,000 चली है। मात्र 40,000 चली है। तो दोस्तों मात्र 40,000 चली है। गाड़ी की कंडीशन बिल्कुल बढ़िया लग रही है। आप खुद देखिए, ये साइड से देखिए, बहुत ही बेहतरीन कंडीशन है गाड़ी की। गाड़ी स्टार्ट है, आप खुद देखिए। इंजन की कंडीशन तो बिल्कुल बेहतरीन, क्योंकि न्यू है गाड़ी अभी। अंदर से देखते हैं। तो ये गाड़ी देखिए अंदर से, इंटीरियर वगैरह इसका देखिए कितना बेहतरीन है। 2018 का मॉडल है ये स्विफ्ट। आइए इसका इंजन भी देखते हैं। ये देखिए तो इंजन भी एकदम बेहतरीन वैसे ही रखा हुआ है अभी। तो सर ये गाड़ी जो है, तो अमित भाई ये गाड़ी जो आपने दिखाई है स्विफ्ट, ये डिज़ायर हाँ जी। तो गाड़ी तो काफ़ी अच्छी है। और मॉडल कौन सा है? ये मॉडल है 2017 दिसंबर। अच्छा, और ओनर क्या है इसका? ओनर फर्स्ट है। तो हमारे लोगों के लिए क्या हो जाएगा इसमें? ये आपकी 7 लाख रुपए की डिमांड है। अच्छा, 7 लाख रुपए की डिमांड है। 4-10,000 पे कम हो जाएगा। तो थोड़ा बहुत कम हो जाएगा। 7 लाख की डिमांड है। एक चीज़ और पूछना चाहूँगा अमित भाई कि नई कितने की आ रही है? नई आती है 8,65,000 की। 8,65,000 की। तो दोस्तों 8,65,000 की आती है और ये आपको मिल जाएगी। आप बात कर सकते हैं, अमित भाई का नंबर मिल। तो दोस्तों एक गाड़ी ये भी आप देखिए, बहुत ही बेहतरीन कंडीशन में खड़ी है। आपको कंडीशन खुद समझ में आ रही होगी देखने के बाद ही। ये देखिए, ये होंडा सिटी है। और भाई पूछना चाहूँगा, पेट्रोल है या डीजल है? तो पेट्रोल है ये। और गाड़ी की कंडीशन देखिए आप, बिल्कुल बेहतरीन कंडीशन है। स्क्रैचेस कहीं भी नहीं है। गाड़ी बिल्कुल साफ़ है। पीछे से भी आप देखिए। और आइए अंदर से भी देखते हैं। तो अंदर से गाड़ी का इंटीरियर भी आप देख करके खुश हो जाएंगे, क्योंकि इंटीरियर भी काफ़ी अच्छा है। ये देखिए, डबल एयरबैग। ये देखिए एयरबैग, जहाँ तक मुझे लग रहा है कि सिंगल ही है इसमें। बाकी भाई से भी पूछते हैं। तो ये गाड़ी मॉडल कौन सा है अमित भाई? ये गाड़ी आपकी 2012 की है। 2012 जून जी। और ओनर फर्स्ट है। ओनर फर्स्ट है। प्राइस क्या है इसका? प्राइस इसकी 4,25,000 रुपये है। 4,25,000 क्योंकि रुपये। कंडीशन इसकी ब्रांड न्यू जैसी है। जी, कंडीशन तो ब्रांड न्यू है एकदम। और माइलेज इसका लगभग क्या रहता माइलेज होगा? आपको 14 का आता है IVTEC का। अच्छा, तो दोस्तों आप इसके लिए भी कॉल कर सकते हैं भाई को। काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है। एक गाड़ी, एक क्रेटा खड़ी हुई है, जो कि आप देखिए बहुत ही बेहतरीन कंडीशन में है गाड़ी ये भी। और इस साइड से देखिए, मॉडल कौन सा है ये? 2016। 2016 का मॉडल है क्रेटा ये। टायर की कंडीशन आप देख लीजिए। और आइए उस साइड से भी मैं दिखा दे रहा हूँ। तो इस साइड से भी देखिए, काफ़ी बेहतरीन कंडीशन है गाड़ी की। अंदर से इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर भी देखिए आप, काफ़ी बढ़िया है अंदर से। तो ये 2016 मॉडल है, फर्स्ट ओनर है जी। कितनी चली है? ये चलिए आपकी 70,000। तो 70,000 किलोमीटर ये चली है। क्या प्राइस हो जाएगा इसका हमारे लोगों के लिए? इसका प्राइस आपका हो जाएगा 7,50,000 रुपये। 7,50,000 रुपये नेगोशिएबल प्राइस है। जी कम हो जाएगा इसमें अभी थोड़ा बहुत? जी, 7,50,000 फिक्स रेट है। अच्छा, ये फिक्स रेट है। तो 7,50,000 फिक्स रेट वैल्यू है। तो 8 की अबव है इसकी। अच्छा, 16 अच्छा। मॉडल की।
तो दोस्तों और ये इसके लिए भी 1.4 बात कर सकते हैं optional भाई वाली से। है, जिसमें डुअल एयरबैग आते हैं, अलॉय व्हील्स पे होती है। अच्छा, अलॉय व्हील्स के साथ में डुअल एयरबैग है इसमें, तो काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है। 10 टॉप मॉडल 390। तो दोस्तों ये देखिए एक स्कॉर्पियो खड़ी है जो कि कम बजट में अगर आपको लेना हो तो काफ़ी अच्छी गाड़ी है। यूपी 61 है कहाँ का ये? गाजीपुर का नंबर है, लखनऊ NOC है। गाजीपुर नंबर है, लखनऊ एनओसी है। गाड़ी की कंडीशन पहले आप देखिए, ये देखिए टॉप मॉडल है। जी जी बिल्कुल टॉप मॉडल है। 2010 का ये टॉप मॉडल है। ये देखिए ओनर फर्स्ट है, ओनर फर्स्ट है गाड़ी का। और इसमें एनओसी आपको मिल जाएगी यहाँ से, कहीं के लिए भी आप लेना चाहें। फाइनेंस वगैरह भी हो जाती है, लेकिन गाड़ी जो ऊंचे मॉडल में होंगी वो फाइनेंस हो जाएगी। ये देखिए गाड़ी की कंडीशन। आइए अंदर से भी देखते हैं। तो अंदर से भी आप देखिए 2010 मॉडल के हिसाब से गाड़ी काफ़ी अच्छी है। अंदर से भी इंटीरियर काफ़ी अच्छा है इसका। ये देखिए सीट कवर वगैरह भी ठीक है। तो ये गाड़ी अमित भाई मॉडल 10 है, चली कितनी है? ये चलिए 80,000। तो 80,000 चली है और ओनर फर्स्ट है। 3,90,000 390 की। 3,90,000 रुपये मांग रहे हैं। बाकी नेगोशिएबल प्राइस है, कम हो जाएगा बाकी तो हो ही जाएगा कम। जब आप आएंगे यहाँ पर। बिल्कुल। तो दोस्तों अल्टो 800 ये खड़ी है एक बहुत ही बेहतरीन कंडीशन में। जिससे आप देखिए 40,000 किलोमीटर केवल ये चली है। ओनर फर्स्ट है, ओनर फर्स्ट है। 2013 मॉडल है, 2013 मॉडल है। और ये गाड़ी आपको मिल जाएगी 1,90,000, 1,90,000 में ये गाड़ी मिल जाएगी। आइए अंदर से देखते हैं इसको। ये देखिए अंदर से भी देखिए, काफ़ी बढ़िया गाड़ी है। 1,90,000 मिल जाएगी। फर्स्ट ओनर है ये, 40,000 चली। लास्ट में 1 मिनट का वीडियो। ये देखिए एक गाड़ी और भी है, वैगनार 12 मॉडल। 2012 मॉडल है, फर्स्ट ओनर है। चली कितनी है? सेकंड ओनर है, पेट्रोल CNG दोनों है। अच्छा पेट्रोल CNG दोनों है। 57,000 सेकेंड चली ओनर है। 57,000 चलिए। प्राइस बता दीजिए। प्राइस इसका 2,40,000। 2,40,000 गाड़ी देखिए आप, 2,40,000 प्राइस है। 57,000 चली है। ओनर सेकंड है। CNG एंड पेट्रोल है। CNG से काफ़ी अच्छा माइलेज होता है वैगनार का। एक बार टैंक फुल कराइए आप, 200 किलोमीटर आराम से चलती है। और पेट्रोल पे भी लगभग 16-17 का माइलेज है। तो आइए अंदर से भी इसको देखते हैं। तो दोस्तों ये गाड़ी देखिए बहुत ही बेहतरीन कंडीशन में है। सेकेंड ओनर है ये, काफ़ी अच्छी कंडीशन है। इंटीरियर की भी अंदर से म्यूजिक सिस्टम कंपनी फिटेड लगा हुआ है। 2,40,000 रुपये डिमांड है इसकी। एक गाड़ी ये भी खड़ी है i10। तो i10 भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। ये देखिए, आइए इसको अंदर से भी देखते हैं। ये देखिए अंदर से भी गाड़ी की कंडीशन बढ़िया है। और ये ओनली पेट्रोल पे है। ये गाड़ी चली कितनी है? 57। नहीं, ये 39 चली है। और ओनर क्या है? ओनर फर्स्ट है, 2015 मॉडल की है, i10 स्पोर्ट्स है। i10 स्पोर्ट्स है। कितने की हो जाएगी ये? ये 3 लाख रुपए की डिमांड है, 290 की हो जाएगी। 290 की हो जाएगी। तो दोस्तों ये i10 2010 मॉडल है। ये 1,90,000 रुपये की मिल जाएगी आपको। और गाड़ी की कंडीशन आप देखिए, कंडीशन ठीक है। और इस साइड से भी देखते हैं, इस साइड से भी बढ़िया है, कहीं भी स्क्रैचेस नहीं है। टायर की कंडीशन जो है वो ये देखिए। आइए इसको अंदर से भी देखते हैं। तो अंदर से भी गाड़ी ठीक है। इसका ओनर भी फर्स्ट है। 1,90,000 रुपये की हो जाएगी। उसके बाद फिर ये पोलो खड़ी हुई है जो कि काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। ये देखिए साइड से देखिए, कहीं भी स्क्रैचेस नहीं है, गाड़ी साफ़ है। ये देखिए पोलो डीजल है। पोलो डीजल है, 14 मॉडल। 14 मॉडल है, डीजल है। ओनर फर्स्ट है।
ओनर फर्स्ट है। चली कितनी है? पोलो कितनी चली है? 62,000। 62,000। प्राइस भी बता दो इसका। 3,90,000। 3,90,000 रुपये इसके मांग रहे हैं। गाड़ी ये भी बढ़िया है। आइए अंदर से इसका इंटीरियर देख लेते हैं। तो इंटीरियर भी काफ़ी अच्छा है अंदर से, ये देखिए टॉप मॉडल है ये। 3,90,000 मांग रहे हैं। ये 2012 मॉडल की CNG है इयॉन। ओनर फर्स्ट है। 70,000 चली है। 70,000 चली है। ओनर फर्स्ट है। ओनर फर्स्ट। 1,80,000 रुपये की ये गाड़ी मिल जाएगी। कंडीशन देखिए, मंगा देंगे भाई, वो मेहनत करना चाहिए प्लान उसको। खिला भी देंगे तो आप। कंडीशन बढ़िया है गाड़ी की। पीछे से भी देखिए, तो अंदर से भी देखिए इंटीरियर काफ़ी अच्छा है इसका। हाँ, बात दुपक्का भी जाएंगे, मुमताज भाई के पास है। 2008 मॉडल ये वाली 1,75,000। तो एक i10 ये भी खड़ी है जो 2008 मॉडल है। 2008 मॉडल है। 1,75,000 रुपये मांग रहे हैं इसकी। पेट्रोल है। चली कितनी है ये अमित भाई? चली कितनी है ये? 70,000 चली है। अंदर से आप देखिए इंटीरियर काफ़ी अच्छा है गाड़ी का। 1,75,000 मांग रहे हैं इसका, बाकी नेगोशिएबल प्राइस है। गाड़ी आप देख लीजिए। तो एक सेंट्रो खड़ी है 2009 मॉडल, जो कि ये देखिए पेट्रोल और LPG है। पेट्रोल एंड LPG है। कंडीशन बढ़िया है, कंपनी फिटेड है LPG। आइए अंदर से देखते हैं इसको। टायर की कंडीशन भी ठीक है। अंदर से इसका इंटीरियर देखते हैं। इंटीरियर भी बढ़िया है। ये गाड़ी कितने की हो जाएगी? 1,40,000। तो ये गाड़ी हो जाएगी 1,40,000 रुपये की। बढ़िया गाड़ी है। एक गाड़ी 2007 मॉडल जेन स्टेलो खड़ी, जो कि बहुत ही बेहतरीन कंडीशन में है। 1,10,000 की। तो 1,10,000 रुपये इसका प्राइस है। 2000 कौन सा मॉडल है ये? 2007 का मॉडल है। इधर से भी देखिए इसको। अंदर से भी देखिए कंडीशन बढ़िया है। चली है ये भी करीब 65-70,000। ओनर फर्स्ट है। 1,10 की मिल जाएगी ये। नेगोशिएबल हो जाएगा, फिक्स प्राइस नहीं है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में लिख करके ज़रूर बताइएगा। और कोशिश यही रहेगी कि आप सबको अच्छी से अच्छी गाड़ियाँ मैं दिखा पाऊँ। और अमित भाई ने आज जो भी गाड़ियाँ दिखाई हैं, जो भी यहाँ पर अच्छी से अच्छी गाड़ियाँ थी, सारी गाड़ी दिखाई हैं। और भी यहाँ पर जो भी आप डिमांड करें वो मिल जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी गाड़ी आपको चाहिए हो तो आप अमित भाई को बता सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर है अमित भाई का, स्टार्टिंग में भी दे दिया है। और 4.5 लाख रुपए में जो भाई ने ये गाड़ी दिखाई है, ये भी बहुत बेहतरीन गाड़ी है। अगर इसका कोई लेने वाला हो तो वो ले सकता है, भाई से बात कर सकता है। तो मिलते हैं नए वीडियो में। जी बिल्कुल, कुछ नया कोशिश करते हुए रहती है कि नई से नई गाड़ी लाएं, नई से नई जो गाड़ी आपके द्वारा कस्टमर को दिखाई जाती है। जी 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 और कस्टमर आसानी से कांटेक्ट पे पहुंच जाता है और ले लेता है। जी बिल्कुल। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, कुछ नया करते हुए, कुछ नया दिखाते हुए। तब तक के लिए गुड बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।